ଗଣମାଧ୍ୟମର ପ୍ରତିନିଧିମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ସୁବ୍ରତ ବାଗ୍ଚି ମୋର ନମସ୍କାର ଏବଂ ଗଣମାଧ୍ୟମ ଜରିଆରେ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ମୋର ଅଭିନନ୍ଦନ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ଆଜି ଗୋଟିଏ ସୁଖବର ଦେବା ଆଗରୁ ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହିଁବି ଯେ କୋଭିଡ଼ ଯୁଦ୍ଧରେ ଗତ ମାର୍ଚ୍ଚ ମାସରୁ ଲଗାତାର ଯେଉଁ ଲଢ଼େଇ ଜାରି ରହିଛି ସାରା ବିଶ୍ୱରେ ଅଦ୍ୟାବଧି 4,53,00,000ରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଆକ୍ରାନ୍ତ ହୋଇଥିବା ସ୍ଥଳେ 11,86,000 ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଛି ଜନବହୁଳତା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ତାହେଲେ ଭାରତ ଏକ ସମ୍ବେଦନଶୀଳ ରାଷ୍ଟ୍ର ଯାହା ଗତ 8 ମାସରେ ପୃଥିବୀର ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂକ୍ରମିତ ଦେଶର ସ୍ଥାନ ନେଇସାରିଲାଣି ଏଯାବତ 80,00,000ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ବ୍ୟକ୍ତି ସଂକ୍ରମିତ ହୋଇଛନ୍ତି ଭାରତବର୍ଷରେ ଯେଉଁମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ପ୍ରାୟ 1,21,000 ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଶାରେ ସଂକ୍ରମିତଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା ରହିଛି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 2,87,000 ପାଖାପାଖି ଏବଂ ସୁଖର କଥା ଯେ 2,77,000 ସୁସ୍ଥ ହୋଇ ଫେରିଆସିଛନ୍ତି ଏବଂ ମୃତକଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା ଅପେକ୍ଷାକୃତ ଭାବରେ କମ୍ ରହିଛି 1,297 ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁବରଣ ହୋଇଛି ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଜିଲ୍ଲା ସର୍ବାଧିକ ସଂକ୍ରମିତ ଜିଲ୍ଲା ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏହାର ମୁଖ୍ୟ କାରଣ ହେଲା ଭୁବନେଶ୍ୱରର ବିଏମ୍ସି ଅଞ୍ଚଳ ଯେଉଁଠି 11,00,000 ବାସିନ୍ଦା ରହିଛନ୍ତି ସଂକ୍ରମଣର ଗତି କେଉଁ ଆଡ଼କୁ ଯାଉଛି ତା ପ୍ରତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିଶେଷଜ୍ଞମାନଙ୍କର ବିଶେଷ ଦୃଷ୍ଟି ଏବଂ ଧ୍ୟାନ ରହିଛି ଏହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଚିକିତ୍ସା ବିଜ୍ଞାନୀମାନେ ସେରୋ ସର୍ଭେ ଉପରେ ସେରୋ ସର୍ଭେ ଅଥବା ଯାହାକୁ ସେରୋଲୋଜିକାଲ ସର୍ଭେ ବୋଲି କୁହାହୁଏ ତା ଉପରେ ବହୁତ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଉଛନ୍ତି ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ ସେରୋଲୋଜିକାଲ ସର୍ଭେ ଏଥିରେ ସୁଖର କଥା ଯେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ବିଏମ୍ସି ଅଞ୍ଚଳରେ ନିକଟରେ ହୋଇଥିବା ସେରୋ ସର୍ଭେରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଛି ବିଶେଷ ଖବର ଏହି ସର୍ଭେ ଅନୁଯାୟୀ ଅନୁମାନ କରାଯାଉଛି ଯେ 50% ବ୍ୟକ୍ତି କୋଭିଡ଼ ଭୂତାଣୁର ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ପୌରାଞ୍ଚଳରେ ଆସିସାରିଛନ୍ତି ଏବଂ କୋଭିଡ଼ ବିରୁଦ୍ଧରେ ତାଙ୍କର ଦେହରେ ପ୍ରତିରୋଧକ ଶକ୍ତି ତିଆରି ହୋଇଗଲାଣି ସେରୋ ସର୍ଭେ ଜିନିଷଟି କ'ଣ ଏହାର ବୈଜ୍ଞାନିକ ବିଶେଷତ୍ୱ କ'ଣ କିପରି ଭାବରେ ହୋଇଥିଲା ଏହି ସର୍ଭେ ଏଥିରୁ ଆମେ କେଉଁ କନ୍କ୍ଲୁଜନ୍ ବା ଉପସଂହାରରେ ପହଞ୍ଚିପାରିବା ଆମ ଗହଣରେ ବନ୍ଧୁଗଣ ଅଛନ୍ତି ବହୁ ପରିଚିତ ସମ୍ମାନନୀୟ ଡାକ୍ତର ଶ୍ରୀମତୀ ସଙ୍ଗମିତ୍ରା ପତି ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଆମର ଆଞ୍ଚଳିକ ଚିକିତ୍ସା ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ରର ନିର୍ଦ୍ଦେଶିକା ତାଙ୍କର ବଳିଷ୍ଠ ନେତୃତ୍ୱରେ ଲକ୍ଷାଧିକ ଟେଷ୍ଟ ହୋଇସାରିଛି କେବଳ ତା ନୁହଁ ତାଙ୍କର ନେତୃତ୍ୱରେ ଏକ ଟେଷ୍ଟିଂର ଭିତ୍ତିଭୂମି ଗଠନ ହୋଇଛି ଓଡ଼ିଶାରେ ଏବଂ ଡାକ୍ତର ଶ୍ରୀମତୀ ପତି ଆଜିର ସେରୋ ସର୍ଭେ ରିପୋର୍ଟ ଏବଂ ସେରୋ ସର୍ଭେର ବିଶେଷତ୍ୱ ଉପରେ ତାଙ୍କର ଆଲୋକପାତ କରିବେ ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅନୁରୋଧ କରିବି ସେ ଆମକୁ ଏ ବିଷୟରେ କିଛି କହନ୍ତୁ ଡକ୍ଟର ପତି ନମସ୍କାର ମୁଁ ଡାକ୍ତର ସଙ୍ଘମିତ୍ରା ପତି ଆଇସିଏମ୍ଆର୍ ରିଜନାଲ୍ ମେଡ଼ିକାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ସେଣ୍ଟରର ନିର୍ଦ୍ଦେଶିକା ଆଗରୁ ମୁଁ 3-4 ଥର ଆସିସାରିଛି ପ୍ରଥମତଃ ଆସିଥିଲି ଆର୍ଟିପିସିଆର୍ ଉପରେ ଟେଷ୍ଟିଂ ଉପରେ କହିବା ପାଇଁ ଏବଂ ଟେଷ୍ଟିଂ ଫିଗର୍ ଉପରେ ମଧ୍ୟ କହିଛି ଏବଂ ବିଗତ 3 ଥର ମୁଁ ଆସିସାରିଛି ସିରୋ ସର୍ଭେ ଉପରେ କହିବା ପାଇଁ ଏଠି ମୁଁ କହି ରଖିବି ସାର୍ ପଚାରିଲେ ସିରୋ ସର୍ଭେ କ'ଣ ସିରୋ ସର୍ଭେ ଆଗେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏଇ ଯେଉଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି କୋଭିଡ଼-19 ଗୋଟେ ନୂଆ ଭାଇରସ୍ ବା ସାର୍ସ କୋଭିଡ଼-2 ଗୋଟେ ନୋଭେଲ୍ ଭାଇରସ୍ ଏଇ ନୋଭେଲ୍ ଭାଇରସ୍ର ଏପିଡେମିଓଲୋଜିକାଲ ହେଉ ବା ସିରୋଲୋଜିକାଲ ହେଉ ବା ଆଉଟକମ୍ ହେଉ ତା ଉପରେ କିଛି ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ବି ରହିଛି ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଭାଇରସ୍କୁ ଡାଇଗ୍ନୋସିସ୍ କରୁଛନ୍ତି ସେତେବେଳେ ଆମେ ଯେଉଁ ମେଥଡ଼ ୟୁଜ୍ କରୁ ପ୍ରଥମତଃ ଆଗରୁ ୟୁଜ୍ ହେଉଥିଲା ଆର୍ଟିପିସିଆର୍ ତାପରେ ରାପିଡ଼୍ ଆଣ୍ଟିଜେନ୍ ଟେଷ୍ଟ ଭାଇରସ୍ ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ଆଣ୍ଟିଜେନ୍ ସେ ଯେତେବେଳେ ଶରୀରରେ ପ୍ରବେଶ କରେ ସେ ଯେଉଁ ଗୋଟେ ଇମ୍ୟୁନ୍ ରେସ୍ପନ୍ସ ସୃଷ୍ଟି କରେ ତାକୁ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି କୁହାଯାଏ ତେଣୁ କୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତି ସେ ଯଦି ବିଗତ କିଛି ଦିନରେ ଭିତରେ ସାର୍ସ କୋଭିଡ଼-2 ବା କୋଭିଡ଼-19 ଏକ୍ସପୋଜ୍ ହୋଇଛନ୍ତି ତାହା ଜାଣିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆମେ ତାଙ୍କର ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ଟେଷ୍ଟ ବା ପରୀକ୍ଷା କରିଥାଉ ଏଇ ଯେଉଁ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ଟେଷ୍ଟ ଏଇଟା 3 ପ୍ରକାର ଲେଭେଲ୍ରେ ହୁଏ ଗୋଟେ ବ୍ୟକ୍ତି ବେସିସ୍ ଲେଭେଲ୍ରେ ଫର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଜଣେ ପେସେଣ୍ଟ ସେ ଯଦି ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବ ଯେ ମୋ ଦେହରେ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି କି ନାହିଁ ମୁଁ ବିଗତ କିଛି ଦିନରେ କୋଭିଡ଼୍ରେ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଥିଲି ତା ପାଇଁ କରାଯାଏ ବା ହୁଏଦର ମୁଁ ଅନ୍ନୋଇଙ୍ଗଲି ବି ଏକ୍ସପୋଜ୍ ହୋଇଯାଇଥିବି ସେଥିପାଇଁ କରାଯାଏ ଦ୍ୱିତୀୟ ହେଉଛି ହାଇ ରିସ୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ବା ସମ୍ବେଦନଶୀଳ ଗ୍ରୁପ୍ ସେମାନେ ଯେହେତୁ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟଲି ଏକ୍ସପୋଜ୍ ରହୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ଟେଷ୍ଟ କରାଯାଏ ଦେଖାଯାଏ ଯେ କେଉଁ ହାଇ ରିସ୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ମଧ୍ୟରେ ଅଧିକା ରହୁଛି ଏକ୍ସପୋଜର୍ ଏବଂ ତୃତୀୟ ଯେଉଁଟା ସବୁଠାରୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କମ୍ୟୁନିଟି ସିରୋ ପ୍ରେଭାଲେନ୍ସ ବା ସାମୂହିକ ଆଉ ଗୋଷ୍ଠୀ ପ୍ରତିରୋଧକ ଶକ୍ତି ସେଇଟା ଜାଣିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆମେ ପପୁଲେସନ୍ ଲେଭେଲ୍ରେ ସିରୋ ପ୍ରେଭାଲେନ୍ସ କରାଯାଏ
जहाँ भी आम पपुलारली सीरो सर्वे कहू सर्वे किंतु सीरोलॉजिकल सैंपल बा ब्लड सैंपल एथ ब्लड सैंपल निया एवं सार्स कोविड टू पर आंटीबॉडी परीक्षा करा जाए ये जो सीरो प्रिभालेन्स सीरो सर्वे मुझे कही रखी ओडिशा हूँ प्रथम राज्य किसी राज्य मानक अन्यतम जे कि प्रथम सीरो सर्वे स्टेट स्पेसिफिक आरंभ कर आईसीएमआर नेशनल सीरो सर्वे पर जितेबाला आईसीएमआर सब स्टेट मानक रिक्वेस्ट कले निज निज स्टेट स्पेसिफिक सीरो सर्वे करूँ से ओडिशा आरंभ करता आम प्रथम सीरो सर्वे हाई रिस्क ग्रुप पूरी आरंभ होता पवित्र रथयात्रा अवसर में तापर आम भुवनेश्वर को आसी भुवनेश्वर जितेबाला प्रथम राउंड सीरो सर्वे होता 11 जुलाई से आम कम्युनिटी लेवल सीरो प्रिभालेन्स पाइलु मात्र 1.42% से आम अनुमान कलु जेहेतु मात्र 1% लोक अराउंड 2% लोक एक्सपोज होती बलका 98% लोक एक्सपोज होना तेणु इनफेक्शन होबार चान्सेस अच्छी पुणी थे आम आसिलु द्वितीय राउंड द्वितीय पर्याय जो सीरो सर्वे आम कलु भुवनेश्वर से 28 अगस्त 28 अगस्त आम सीरो प्रिभालेन्स लेवलटा पाइल 5.1% तमें 5% लोकों देहर आंटीबॉडी हो सारी जहाँ अर्थ 95% लोक एक्सपोज हो नथिले एबे आम पुणी थे जो कलु तृतीय पर्याय से 16-18 अक्टोबर भितर एवं जो या तृतीय पर्याय भुवनेश्वर सीरो सर्वे आम कलु ये 16-18 भितर 18 अक्टोबर भितर आम तीन दिन जो रखिलु आमर आरएमआरसी भुवनेश्वर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एवं सर्वोपरि स्टेट हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंटर मिलित उद्यम यहाँ बीएमसी हाज टेकन ए वेरी एक्टिव पार्ट कारण बिना सहयोग तो हम ना आम 1403 सैंपल नेलु रैंडमली ये मुझे रखे बहुत जन हूँ तो पचारि पारती केमी आपड़ सैंपलींग करती आमर गोटे मल्टीस्टेज सिस्टमैटिक रैंडम सैंपलींग कौ क्लस्टर हम ताकि जान न था रैंडमली सब सिलेक्ट कराए प्रोपोर्शनेट टू प्रोबेबिलिटी जहाँ कह जाए जो क्लस्टर जो वार्डर साइज अधिका से अनुसार तार चान्सेस अफ सिलेक्शन अधिका थाए तो प्रति वार्ड को आम गोटे गोटे क्लस्टर हिसाब से नेलु 25 क्लस्टर 25 वार्ड में यही सीरो प्रिभालेन्स करागला एवं यही जो सीरो प्रिभालेन्स कलापर आम पाइलु जे अराउंड 50% बा हाफ को लोकों देहर आंटीबॉडी आसी सारी जिते लास्ट थर आम करूँ 5% एथर आम पाइल अप्रक्सीमेटली 50% यही रखे गोटे जितेबाला जन सार्स कोविड टू इनफेक्शन हुए आंटीबॉडी डेवलप करने कम से कम 2 सप्ताह 4 सप्ताह लगे तेनालीबले आम अक्टोबर 16-18 जो आंटीबॉडी लेवलटा पाइलु दैट करेस्पन्स टू द इनफेक्शन स्टाटस अफ आटलिस्ट 3 वीक्स प्रायर जदि आम एवं हे तो हे तो आधिकार एवं जो सीरो कन्वर्सन आम पाइल वार्ड भितर भी वेरिएशन थिला जमती कि गोटे वार्ड फॉर एग्जांपल वार्ड 55 आम पाइल 28% जबकि वार्ड 16 पाइल 63% 10 वार्ड जो 25 वार्ड भितर 10 वार्डर 50% रु अधिका सीरो प्रिभालेन्स थिला एवं तांक भितर 5 टी 60% रु अधिका सीरो प्रिभालेन्स अच्छी एवं जेंडर बा पुओ झियो पुरुष महिला किंबा एज ग्रुप भितर आम कौन से डिफरेन्स पाइलु ना जहाँ सूचाऊँ कि समस्ते यूनिफर्मली एका भाव एक्सपोज होती 90% जो मान देह आंटीबॉडी थी से मानती कौन सी मेजर सिम्टम नाला आहरी गोटे भल मान आम सूचना पाइलु जो 1/3 अफ दिस पीपल जो 1/3 आम जो सैंपल रने आईदर आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट द्वारा टेस्ट हो सारी जहाँकि सूचाऊँच आमर जो डोर टू डोर सर्भेलेन्स होता बै बीएमसी से कैसे इफेक्टिव कारण आम 30% लोक सिम्टम मानने 90% लोक सिम्टम नाला कि 30% रैपिड एंटीजन टेस्ट हो आरटीपीसीआर द्वारा चिह्नित हो जाते यह देशर गोटे हाइएस्ट बोली मुझे कहि जो 30% लोक अफ आंटीबॉडी जो मानक देहर अच्छे से मैंने रैपिड एंटीजन टेस्ट आरटीपीसीआर द्वारा चिन्हित होते आमको यही जो सीरो प्रिभालेन्स 50% यह एक आशा और आश्वासनार संभावना सृष्टि कर सहित आमको आगक जबार अच्छे कारण सीरो सर्वे सब बेले गोटे रोड टू फ्यूचर जनाए आरटीपीसीआर जदि आजिका डेट्रे आपंकर इनफेक्शन स्टाटस जनाऊँगी सीरो सर्वे आपको जनइब आगक कौन करार अच्छे आमर आगक सोशल डिस्टेंसिंग मास्क कारण आहरी 50% जेहेतु आम एक्सपोज होना से 50% मानक आमको जो आम करू जो नर्म कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर ताको आमको रखाक पड़ो एथिपाई बेसिकली धन्यवाद तो पात्र होती कोविड वारियर जो मैंने कि दिन राति अहर्निशी सर्भेलेन्स टू आरंभ कर हाउस आमर जो
होम आइसोलेशन मॉनिटर करिवा आरंभ करी हॉस्पिटल रे बेड आईसीयू टू मैनेज करिवा आरंभ करी सब करि आछन्ती काहे कि आपण देखंतु 5% जते बेले थिला हमर अगस्ट एवं एबे अछि 50% आ भीतर हम हॉस्पिटल डाक मध्य आईसीयू रेडी हे जाइथिले जहा फल रे कि हम केबे भी लागिला नै कि हेल्थ सिस्टम ओवरवेल्म हे छि सेटा गोटे बहुत बड़ धन्यवाद पति मु आपण को केतोटी प्रश्न पछरिबे हमर राज्यवासी को तरफ रु विशेष करी भुवनेश्वर अंचल रो बासिंदा मान को तरफ रु केते जण कहिबे जे भुवनेश्वर बीएमसी एरिया माने पूरा अंचल रे 11 लाख रु अधिक लोक रहउचंती आ ए जो सेरो सर्वे हमरो हला जदियो भलो खबर आपण देइचंती 1400 लोकंकर नमूना एथरे निया जाईथिला 1400 टी नमूना परीक्षा रु आमे 11 लाख लोकंक विषय रे कोन सठिक भाव रे गोटिया दृष्टिभंगी रखि परिवा एटु मु कहि रके सबु सर्वे रो प्रिंसिपल होचे समान एवं सर्वे होउचंती बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ भात हांडी रु गोटे चावल चिपबा जदि आपण भात सिझिचे कि नै जानिया पे आपण पूरा सबु तक चावल चिपंती नै आपण रैंडमली पिक करिकि चारोटी देखिकि जानंती जे चावल सिझिचे कि नै एटु मु कहि रके आमे आगर बि जति कि सर्वे करिचु सबु तक सेही सेम प्रोटोकॉल फॉलो करा हाई छि एवं वेरी रोबस्ट मेथोडोलॉजी यूज करा हाई छि इनफैक्ट हमर आईसीएमआर बि नेशनल सीरो सर्वे हो बा एपण जत जत सर्वे हो सबु सेही रैंडम सैंपलिंग मेथड यूज करिचंती बहुत भलो कहिले सुंदर कहिले जे हात भात हांडी रु गोटिए चावल रु जणा पड़े भात हेलाणी कि नाही तेणु आपण कहउचंती जे आमे बेस ए जो सेरो सर्वे रो आज रिजल्ट बाहर छि सेथरे निश्चय आमे सबु कर्मकर्तांकु एवं विशेष करी भुवनेश्वर रो बासिंदा मानकु धन्यवाद देबा तेबे डॉक्टर पति गोटिए प्रश्न मन को आछि जे जो 50% आपण कहिले जो माने ऑलरेडी सेमानकर गोटे इम्यूनिटी डेवलप कलाणी प्रतिरोधक शक्ति देर आसिलाणी सेमाने कोन वर्तमान कोहळ करि परिबे निजकु एवं ताई सेही प्रश्नर आउ गोटिए दिग हला जो 50% ए पर्यंत सेमाने संस्पर्शर आसिनाहंति बा संक्रमित होइनाहंति तांको पई आपण कोन विशेष भाबरे आपण कोन मेसेज दबाकु चाहिबे प्रथम जेमती जहाँ कहली जे 50% पाइबाटा 5 रु 50% जो आम पाइचु निश्चित भाव में आशा और आश्वासन संभावना तो सृष्टि किंतु आम एमको कंप्लासेंट आम हो पारा ना आमको जो सतर्कता जो सुरक्षा आम अवलंबन करवाक पड़ो कारण जो 50% एपर्त एक्सपोज होना दे आर स्टिल वल्नरेबल टू इनफेक्शन तेणु से जो मास्क सोशियाल डिस्टेंसिंग हैंड वाशिंग एवं सहित मुझे आड करी टेस्टिंग जितेबले भी आपंकर सिम्टम कौन से प्रकार सन्देह हो टेस्टिंग अर्ली टेस्टिंग हेले आपंकर जो डिले इन ट्रिटमेंटा अवॉइड कर एनी कम्प्लिकेसन भी अवॉइड कर आउ गोटे प्रश्न आसुच्छी मन को डकपति सेटा हला एपर्यंत जनसाधारण शुणुले आरटीपीसीआर बोली गोटे शब्द रैपिड एंटीजेन टेस्ट बोली गोटे शब्द एबे पुनी सेरो सर्वे रैपिड एंटीजेन एवं आरटीपीसीआर ए विषय आपण संक्षिप्त कहिले निश्चय किंतु आउ टिके भलकरि बुझे कहंतु जे ए दुईटा कोण व्यक्ति विशेष रो टेस्ट एवं ए जो सेरो सर्वे एटा कोण गोटे सामूहिक बा टोटल पॉपुलेशन रो आम तार गोटे सठिक धारणा नाप टेस्ट करुचु जिनसटा कौन आरटीपीसीआर आउ रैपिड एंटीजन टेस्ट गोटे पटे सेरो सर्वे इटि मु कहि रखिबी रैपिड एंटीजन टेस्ट हो बा आरटीपीसीआर हो बा सीबीनाट हो बा ट्रूनाट हो जहाँ कि भाइरस रो डायग्नोसिस करे जदि आपणकर क्वेश्चन हैला इफ ए पर्सन मु आजिका दिन रे मो पाखरे इन्फेक्शन अछि कि ताहले जानिया पहले आरटीपीसीआर रैपिड एंटीजन टेस्ट बा ट्रूनाट सीपीनाट करा जिवो किंतु मते विगत दिन रे इन्फेक्शन हेइथिला कि वाज आई एक्सपोज टू ता जानिया पहले एंटीबॉडी टेस्ट करा जाए किंतु एंटीबॉडी टेस्ट जते बेले गोटे कम्युनिटी पई करा जाए बा सामूहिक भाबर करा जाए ताहले जणा पड़े गोष्ठी प्रतिरोधक शक्ति हमर कलेक्टिव इम्यूनिटी व्हिच इज वेरी इंपोर्टेंट जोटा कहते वे टुवर्ड्स हर्ड इम्यूनिटी पे जाबी जानिबा पहले हमको पॉपुलेशन बेस्ड सीरो सर्वे इज द बेस्ट इंडिकेटर डकपति ये जो 8 मास होगला राज्यवासी लगातार लड़ाई जारी रखिंट ए आपण कौन कहे जे जो सेरो सर्वे रो रिजल्ट जोटा आम पाइले भुवनेश्वर अंचल यहाँ एपर्तंत सबुठार सुखबर सबुठार बड़ खबर बोली कहे कि इटा आशा माने आशावादी समस्ते आम हवा जो जो आम जपर्यंत जो भी इफर्ट जो सर्भेलांस हो या मानने मुझे कह इंडिकेट कर कोविड वारियर मान अनर्वत अहर्निश चेष्टार ही यहाँ गोटे प्रतिबिंब मुझे कहबि कारण से सर्भेलांस जो रैपिड टेस्टिंग जो लैबोरेटरी स्टाफ मान आरटीपीसीआर जो हस्पिटाल डाक्तर मान जो प्रचेषा जो आम 5 रु 50% आसीपारे कितु मुझ आशा करी यही मोमेंटम को वी सुड नट लुज द मोमेंटम आमको ये मोमेंटम टाक कंटिन्यू करवाक पड़ो मुझे कहबी जो 30% ऑफ एंटीबॉडी पॉजिटिव लोक मैंने जिते बेस्ट द्वारा चिन्हित होती निश्चित भाव
राज्य पाई ओ आमर हेल्थ सिस्टम पाई ओ आमर कोविड वारियर मनक पाई गोटे प्रशंसनीय कार्य। धन्यवाद डॉक्टर पति। वर्तमान बंधुगण मु 10टी जिंस ऊपर आपण मानक दृष्टि आकर्षण करी। प्रथम जिंसटी हला जे सारा विश्व रे ए जो महामारी या भितर मध्य ओडिसार युद्ध को एक मॉडल बोली विश्ववासी कहउचंती। आउ एही मॉडल रो सबुठारु बड़ पृष्ठभूमि हला भुवनेश्वर पौरांचल। एही पौरांचल रे एजाबत जेपरी भाव रे कोविड रो संप्रसारण एवं संक्रमण को आयत्त रे रखा जाइछि तार श्रेय जेमिति डॉक्टर पति कहिले भुवनेश्वर प्रत्येक नागरिक एवं बासिंदा मानकर। गत 8 मास रे सेमाने जेपरी भाव रे धैर्य अनुशासन एवं त्याग उत्सर्गीकृत करिछंती सेथिपई सेमानकु मु विशेष भाव रे धन्यवाद जणौछि। ए जो आमर भुवनेश्वर पौरांचल रे गत 8 मास रे कौन हो विषय मुझे गोटे छोट धारणा देवाक चाहिए। 11 लक्ष बासिंदा एम भितर एपर्तंत 3.5 लक्ष टेस्ट हो 3.5 लक्ष थर टेस्ट कर कम संख्या नुह या आमर एपर्तंत पौरांचल जो मैंने संक्रमित होती मधर तांकर देखाशुना करने जो भित्तिभूमि तैयारी होई से विषय मुझे कहवाक चाहिए जे 10टी फैसिलिटी तैयारी होई एपर्तंत 3टी कोविड केयर सेंटर एवं 7टी कोविड हॉस्पिटल जो थे 1738 बेड एपर्तंत रही बेड संख्या कमी दिया है आग अपेक्षा मूलर आम जेते संख्यार बेड रखी देखिले किभरी भाव में संक्रमण हो ताकु जितेबेले आयत्त को अधिक रु अधिक तर आयत्त को आसला सेतेबेले पई ताकु ठीक भाव रे 1738 रखाई एवं एतद्व्यतत रही 509 आईसीयू बेड जहाँ भितर रही 216 वेंटिलेटर। ये जो भित्तिभूमि ये गोटे जिनस किंतु ताठु भी बड़ जिनस हला 5000 कोविड योद्धा अनवरत भाव में दिन राति तमाम करके काम कर चालिछंती पौरांचल रे। आउ ए जो पौरांचल 5000 कोविड योद्धा एमानकु आमे विशेष भाव धन्यवाद देबा। यहा छड़ा भुवनेश्वर शहर को एपर्यंत घंट घोड़ाई रखिछंती आमर डाक्टर नर्स स्वास्थ्य कर्मचारी बीएमसी कर्मकर्ता सफेई कर्मचारी सरकारी एवं बेसरकारी हॉस्पिटल रो कर्मीवृंद। तृतीय कथा कहिबा सेटा हला प्रत्येक सरकारी विभाग रो कर्मकर्ता जो माने ओडिशा को गोटे सुदृढ़ भित्तिभूमि भाव में गोटे सुदृढ़ फोर्ट हिसाब रे वर्तमान तैयारी करिबारे समर्थ होइछंती ताहा विशेष भाव में धन्यवाद योग्य। भुवनेश्वरवासी कोविड योद्धा सामूहिक एवं सरकारंकर प्रत्येक कर्मचारी को माननीय मुख्यमंत्री श्रीयुक्त नवीन पटनायक तांकर हृदय धन्यवाद एवं कृतज्ञता ज्ञापन करिछंती। बंधुगण वर्तमान प्रश्न उठुची व्यक्तिगत स्तर रे आमर कर्तव्य कौन रही। डॉक्टर पति सामूहिक स्तर कथा कहले व्यक्तिगत स्तर रे आमर कौन कर्तव्य रही से विषय टिके आलोकपात करिबा। आग को बहुमास धरिकी आमको सजाग सचेतन रहिबाकू पड़िबो। यार अर्थ हला मास्क पिंधिबा एवं ठीक भाव रे पिंधिबा हात को बराबर साबुन रे धोइबा दिनक 4 थर 5 थर जेकोसी जिनस संस्पर्श रे आसिले निश्चय हात को आमे धोइबा एवं सामाजिक दूरत्व बजाय रखिबा घरे हो बा हाट बजार रे हो ऑफिस कचेरी रे हो स्कूल कॉलेज रे हो जेबेले स्कूल कॉलेज खोलिबो सामाजिक दूरत्व निश्चय बजाय रखिबा। तारी भितर गोटे जिनस कही रखे सामान्यतम लक्षण देखिले ताकु अणदेखा करिबा नाही परीक्षा करिबा एवं डाक्तरंक परामर्श नबा। आजर जो सेरो सर्वे भल खबर दौछ निश्चय किंतु आगामी काली को कौन हम ताहा केही संपूर्ण ग्यारंटी दे कही पारिबे नाही। देखंतु इंग्लैंड हो फ्रांस हो स्पेन हो एही सब देश मानंकर अग्रणी देश मानक आगधाड़ी देश मानक लॉकडाउन रो प्रसंग पुणी उठिलानी एवं गोटे सेकेंड वेव बा द्वितीय लहड़ी आसीबार भय से माने परिष्कार भाव देखुचंती। आम कथा कहिबा शीत दिन आसिलानी शीत सांकु थंडा हब काश हब एटा स्वाभाविक कथा निज को संपूर्ण भाव सुस्थ एवं सफल सुस्थ एवं सबल जदि आम न रखा ताले कोविड संक्रमण रो भय निश्चय रहिबो। तेणु सामान्यतम थंडा काश को आपण अणदेखा करिबे नाही
सामान्यतम थंडा काशरु निजकु मुक्त रखिबे गरम पानी बांफ नेबे सकाळ संध्या दिथर एवं तीन थर निश्चय गार्गलिंग बा तंटीरे ताकु कुळकुंचा करिबे वर्तमान आउ गोटे जिनस हला कोविड परे कौन हबो जो माने कोविड रे संक्रमित होई सारिलेणी एवं से माने भलो होई वर्तमान फेरी आछंती से माने कोन चिरदिन पई भलो होई गले तांकर कोन आउ कोनसी दायित्व नबाको पडिबो नाही कोविड संस्पर्श रे आसी संक्रमित होइथिबा व्यक्ति माने भलो होई जिबा परे 4-6 सप्ताह मध्य निश्चय डाक्तरों पाखु जिबे एवं डाक्तरी परामर्श नेबे जे से वर्तमान कोठी अछंती तांकु आगो को कौन कौन स्टेप्स नबाक पड़िबो कौन कौन पदक्षेप नबाक पड़िबो जहाँ द्वारा से संपूर्ण भाव में सुस्थ होई जिबे टीका कथा चारिआड़े चली वैक्सीन और अथवा टीका सारा पृथ्वी काम चली ठीक कथा किंतु केबे आसिबो केपरि भाव में तार सठिक परीक्षा हेबो एवं तार किपरि भाव में डिप्लॉयमेंट हेबो ता केवल वर्तमान आनुमानिक सत्यम यार विषय में सठिक भाव में कई किसी कहीपरिबे ना से कह प्रतिषेध नुह प्रतिरोध ही आमर एकमात्र अस्त्र एपर्यंत कोविड युद्ध रे जहाँ साफल्य ओडिशा को एवं भुवनेश्वर को मिली से आमे आगुकु निजकु निजर चारित्रिक एवं व्यवहारिक परिवर्तन को सुदृढ़ करिबा आमे जो सक्सेस पाइछे आज सेरो सर्वे आसला कल के आहरी निश्चय अन्न्य भल खबर आसो किंतु यह माने नुह जे आमे निजकु निजर सचेतनता को हर बस तेणु जहाँ जहाँ भल खबर ये भल खबर गुड़िक आमको कौन कौच ये भल खबर गुड़िक आमको कौचे जे आमर चारित्रिक एवं व्यवहारिक परिवर्तन जहाँ आम आनीचे जहाँ फल आम आज ये पहुँची पारे ताकू बराबर आसंता बहुमास धरी बजाय रखा शेषे सामान्यतम लक्षण को अणदेखा करिबे नाही एटा बहुत बड़ इम्पोर्टेंट विशेष गुरुत्वपूर्ण कथा मु आपण मानको कहिबाकू चाहूची जेउठी भी सामान्यतम लक्षण देखिबे आग परीक्षा करिबे परीक्षार कौनसी अभाव सरकार रखिनांती परीक्षा को संपूर्ण भाव रे निःशुल्क रखा जाइछि तेणु आगे आसंतु परीक्षा करंतु निजर आ जदि परीक्षा रे पॉजिटिव जणा जाउछि ताहाले सांगे सांगे चिकित्सा करैबे आउ जोठी आमे देखुचु विपद सृष्टि हेछि सेठी परीक्षा को लोक माने डरिछंती परीक्षा पई आगे आसिनांती एवं कहिछंती ओ मोर किछि हेनी दिन हला टिके देह हाथ बिंधा होछि एटा तो साधारण हुए मोर सबु वर्ष हुए एपरि भाव रे आमे जदि निजर मानसिक स्थिति को रखिबा ताले विपद को डाकि आनिबा तेणु जोठी परीक्षा एवं चिकित्सा को दिने मध्य बा दुई दिन अवहेला करा जाइछि सेठी आमे देखि पारुचु जे विपद घनीभूत होतीपाई आम को समस्त को सजग सचेतन रहा पड़ो आपण मान तरफ डॉक्टर पति को मु धन्यवाद दौर आज आसिक से आमको सेरो सर्वे विषय जहाँ जहाँ कहले अवगत कले आग को निश्चय सांगे आम पुणी कथबार्ता हाँ सुस्थ रे बंधुगण निरापद रे धन्यवाद नमस्कार।